सच बताऊं, रील्स फ्लॉप होती हैं क्योंकि हुक और साउंड वीक होता है। मैं तुम्हें 2 वेबसाइट देता हूं जहां पे वायरल हुक और साउंड इफेक्ट मिलेंगे। पहली वेबसाइट, यहाँ मिलते हैं वायरल हुक्स जो रील्स में प्रूव हो चुके होते हैं। दूसरी वेबसाइट, यहाँ मिलते हैं वायरल साउंड इफेक्ट्स जो रील को इंस्टेंटली प्रो और एंगेजिंग बना देते हैं। अब अगर तुम्हें इन दोनों वेबसाइट्स के लिंक्स चाहिए तो पहले फॉलो करो, क्योंकि बिना फॉलो ऑटोमेशन काम नहीं करेगा। उसके बाद कमेंट में लिखो वेबसाइट, मैं तुम्हारे डीएम में लिंक्स भेज दूंगा।